वेलकम फ्रेंड्स। स्वागत है आपका फिर से एक और नई वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज मेरे पास ये 4440 का एम्पलीफायर आया है, 12 वोल्ट से चलने वाला। तो इसमें समस्या ये है कि आवाज़ नहीं आ रही है। जैसे हम इसमें 12 वोल्ट देते हैं तो लाइट तो आ रही है, पर आवाज़ नहीं आ रही है। तो देखते हैं क्या समस्या है इसमें। तो सबसे पहले हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें इसमें लगे स्क्रू निकालने होंगे। तो चलिए मैं इन्हें निकाल लेता हूँ पहले। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये 4440 डुअल आईसी का एम्पलीफायर है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इसमें 12 वोल्ट देकर चेक कर लेता हूँ। इसमें किसी प्रकार का कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। तो देख सकते हो आप वीडियो में। तो दोस्तों, हमारे एम्पलीफायर में लाइट आ चुकी है। ये मैंने एफएम पर सेट कर रखा है, वॉल्यूम भी थोड़ा खोल दिया है। अब इसमें हम स्पीकर लगाकर चेक करेंगे। देख सकते हो, ये पहले मैं एक वायर को कनेक्ट कर लेता हूँ। ये देखो, किसी प्रकार का कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। दूसरे में भी चेक करेंगे। इसमें भी किसी प्रकार की कोई आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही है। तो चलिए इसे बंद करते हैं और इसका जो मेन बोर्ड है उसको खोल लेते हैं सबसे पहले। तो ये मेन बोर्ड हमने खोल लिया है, देख सकते हो आप। अब हम इसमें 12 वोल्ट चेक करेंगे। उसके लिए मीटर को 20 वोल्ट डीसी रेंज में सेट कर लें। अब हम आईसी पर चेक करेंगे हमारे 12 वोल्ट आ रहे हैं या नहीं। देख सकते हो जैसे कि आप वीडियो में, थोड़ा जूम कर लेता हूँ जिससे आपको क्लियर दिखाई दे। तो एक प्रोब हम ग्राउंड पर रख लेंगे और एक जो इधर से आईसी की पिन नंबर 4 है उस पर हम वोल्टेज चेक करेंगे। तो मैं मीटर को आपके सामने रख देता हूँ। तो देख सकते हो आप, 15 वोल्ट हमारे लगभग आ रहे हैं इस आईसी पर। दूसरे पर भी चेक करेंगे, इस पर भी आ रहे हैं। तो इसका मतलब वोल्टेज हमारी बिल्कुल सही है। तो इसका मतलब हमारी दोनों आईसी ख़राब हैं। तो हमें आईसी रिप्लेस करनी होंगी। तो चलिए हम आईसीयों को चेंज करेंगे। दोस्तों, उसके लिए हमें ये डीसोल्डरिंग वायर होता है, इसकी ज़रूरत पड़ेगी। और ये जो पेस्ट होता है इसकी भी ज़रूरत पड़ेगी। तो हम ये पेस्ट लेकर इस डीसोल्डरिंग वायर पर अच्छे से लगा लेते हैं पहले, बिल्कुल एकदम प्रॉपर तरीके से, जिससे कि हमारी सारा जो सोल्डर है अच्छे से निकल जाए। तो दोस्तों, हमें ये डीसोल्डरिंग वायर को ऐसे रखना है प्रिंट पर, और आयरन की मदद से इसको निकालते चलते हैं। देख सकते हो आप जैसे कि वीडियो में। तो चलिए मैं इसको निकाल लेता हूँ पहले।
देख सकते हो दोस्तों, हमारा सोल्डर बिल्कुल अच्छे से निकल चुका है। अब हम आयरन की मदद से सारी पिनों को एक साइड कर देंगे, जिससे कि वो सोल्डर से बिल्कुल अलग हो जाएं। अब हम दूसरी वाली आईसी को निकालेंगे सेम प्रोसेस से। दोस्तों हमारी आईसीयों की सारी सोल्डरिंग हट चुकी है। अब मैं इसकी हीट सिंक को निकाल लेता हूँ सबसे पहले। अब हम अपनी आईसी निकालेंगे। देख सकते हो हमारी आईसी कितनी आसानी से निकल चुकी है। बिल्कुल ही हमारे किसी प्रकार का प्रिंट में नुकसान नहीं हुआ, कोई प्रिंट ख़राब नहीं हुई। देख सकते हो हमारी 4440 आईसी है, वीडियो में देख सकते हो आप। दूसरी को भी निकाल लेंगे। देख सकते हो दोस्तों आप, हमारा कोई भी प्रिंट बिल्कुल ख़राब नहीं हुआ। हमने बहुत ही अच्छे से आईसी को निकाला। तो अब हम इसमें दूसरी आईसी लगाएंगे, तो देखते रहिए। ये हमारे पास दूसरी आईसी है न्यू। तो आईसी लगाने से पहले दोस्तों ध्यान रहे, इस आईसी को किसी प्लेन जगह पर रखकर इसकी पिनों को ऐसे मोड़ लेना है एक साथ में। जैसा कि वीडियो में देख सकते हो आप, बिल्कुल लेवल में आ चुकी हैं ये सारी पिन। अब इसे हम पीसीबी के अंदर लगाएंगे। अब इस पर हीट सिंक भी कस लेते हैं, उसके बाद हम इस पर सोल्डरिंग करेंगे। तो मैं हीट सिंक को कस लेता हूँ पहले। तो दोस्तों हीट सिंक हमने कस ली है। अब इस पर सोल्डरिंग करेंगे। थोड़ा जूम कर लेता हूं मैं, जिससे कि आपको क्लियर दिखाई दे। तो सोल्डरिंग स्टार्ट करते हैं हम, देखते रहिए। दोस्तों सोल्डरिंग हमें ध्यान से करनी है, कोई भी पिन आपस में शॉर्ट नहीं होनी चाहिए, नहीं तो हमारी आईसी ख़राब हो जाएगी लगाते ही। तो मैं सोल्डरिंग कर लेता हूँ पहले, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे सोल्डरिंग हो चुकी है। अब हम इसमें एक बार कोई भी नुकीली चीज़ आप ले सकते हो, तो इन पिनों के बीच में ऐसे कर लें, जिससे कि हमारा बीच में जो भी कोई रांगा थोड़ा बहुत रह जाता है वो हट जाए। इससे क्या हमारी आईसी की सेफ्टी बनी रहेगी, ख़राब नहीं होगी। तो बिल्कुल अच्छे से क्लीन कर लें इसको।
चलिए अब हम इस प्लेट को इसमें कस लेते हैं पहले, उसके बाद आपको दिखाएंगे। तो देख सकते हो प्लेट मैंने कस ली है। अब इसको चेक करेंगे हम। तो देख सकते हो मैंने लाइन दे दी है, लाइट आ चुकी है, उसमें FM पर सेट है। अब इसमें हम हमारा स्पीकर कनेक्ट करके देखेंगे। तो मैं वायर कनेक्ट कर लेता हूँ, देखते रहिए। तो इसमें आवाज़ आ चुकी है। अब दूसरी आईसी चेक करेंगे। देख सकते हो दोस्तों, दूसरी आईसी भी बिल्कुल चालू हो चुकी है। जो हमारी समस्या थी पहले आवाज़ ना आने की, वो दोनों आईसीयों की वजह से थी। आईसी हमने रिप्लेस कर दी है, हमारी आवाज़ बिल्कुल अच्छे से आने लगी है। तो अब हम इन वायरों को निकाल लेते हैं जहाँ से पहले लगे हुए थे। अब इसके बाद हम इसका कवर लगाएंगे। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जब भी आपको ऐसी वीडियो डालूं तो सबसे पहले मिल जाए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।